हेलो गाइस एंड वेलकम टू लेट्स क्रैक जेकेएसबी। सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट जो है उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। जैसा कि एडमिट कार्ड 10th ऑफ जुलाई 2026 से डाउनलोड हो जाएंगे और उसमें हमारी डेट और टाइमिंग मेंशन होगी। तो अब बच्चों का कमेंट था कि टाइपिंग किस सीक्वेंस में होगी। देखिए, अभी तक जो पीछे हिस्ट्री रही है, जो पहले जेकेएसएसबी कराती थी, उसमें पहले उन स्टूडेंट्स को लिया जाता था जिनका नाम ए से स्टार्ट होता है और जेड जेड तक उसी सीक्वेंस में चलते थे। और मुझे लगता है कि इस बार भी इसी पैटर्न पर हमारा जो है टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट होगा। जैसे हमारा नाम शॉर्टलिस्ट हुए हैं, जो परसों लिस्ट आई थी शॉर्टलिस्ट नेम में, वो मुझे लगता है कि वही लिस्ट उसी लिस्ट को फॉलो किया जाएगा और उसी हिसाब से हमारी जो है टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। अब 12,500 स्टूडेंट्स हैं, तो आप ये मान सकते हैं ए नाम से जितने भी स्टूडेंट्स हैं, नियर अबाउट 800 तक जितने भी फर्स्ट स्टूडेंट्स आते हैं, वो किसी भी नाम से आए, उनका पहले ही दिन होगा, मतलब 15th ऑफ जुलाई को होगा। उसके बाद आप इतना मान सकते हैं कि 600 to 800 स्टूडेंट्स का एक दिन में टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। 300 to 400 का जम्मू में हो जाएगा और 300 to 400 का कश्मीर में हो जाएगा। इस हिसाब से हमारे 15 दिन लगते हैं टाइपिंग टेस्ट को कंप्लीट कराने में। सो गाइज, अगर पुराना ही पैटर्न इनने यूज किया तो उस हिसाब से ऐसे ही टाइपिंग हमारी होगी। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम भी होती है, जिनका नाम ए से आता है उनको हमेशा 15 दिन पहले ही बुलाया जाता है, और जिनका नाम जेड आता है, लास्ट पे आता है, उनको लास्ट पर बुलाया जाएगा। तो इसमें बहुत इस बार थोड़ा जस्टिस नहीं होगा, क्योंकि इस बार टाइम हमारे पास अभी सिर्फ 15 दिन बचे हैं। अभी अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो अभी तो हमारे पास सिर्फ 10 दिन बचे हैं अगर देखा जाएगा। तो बच्चों को ऑलरेडी 15 दिन ज़्यादा मिलेंगे, तो वो अच्छे से प्रैक्टिस कर पाएँगे, क्योंकि लास्ट का जो मंथ है वो बहुत इम्पोर्टेंट होता है। तो जेकेएसबी को चाहिए कुछ ऐसा पैटर्न यूज़ करना चाहिए, जिससे मतलब हमेशा ए वालों को पहले ना आना पड़े और जेड वालों को लास्ट पे आना पड़े। तो ये मेरी थोड़ी रिक्वेस्ट थी। फॉर एग्ज़ाम्पल, मेरा नाम ए से आता है तो हमारा पहले ही दिन होता है, हमेशा पहली ही शिफ्ट में होता है, और बाकी बच्चों को 15 दिन मिलते हैं। और जैसा कि आपको पता है, लास्ट के 15 डेज़ कितने इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अभी कुछ बच्चों को 25 दिन मिलेंगे और कुछ बच्चों को सिर्फ 10 दिन मिलेंगे। ये थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है मुझे, मेरे हिसाब से ये ऐसा नहीं होना चाहिए। तो आपकी क्या राय है? आप कमेंट बॉक्स में लिखें कि इसी पैटर्न पर होना चाहिए या कुछ शफल करना चाहिए। मतलब हर बंदे का ये राइट है कि उसको अच्छे मतलब अच्छा टाइम मिलना चाहिए लास्ट पे। तो सो गाइज़, ये मेरे कुछ पॉइंट्स थे जो आपके साथ शेयर करने थे। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। थैंक यू गाइज़, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।